नमस्कार दोस्तों। देखिए, आज मेरे पास एक आर्टिस्ट का होम थिएटर रिपेयरिंग के लिए आया था 2.1 का। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एकदम बढ़िया होम थिएटर है और क्वालिटी होम थिएटर है। डिजिटल किट लगा हुआ है इसमें। दोस्तों, जो होम थिएटर में डिजिटल किट होते हैं उसमें ज़्यादातर लूज कॉन्टैक्ट या ड्राई शोल्डर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और ये होम थिएटर में कुछ ऐसा ही है। ये होम थिएटर चलता तो ओके है, कोई प्रॉब्लम आता नहीं है, लेकिन एक प्रॉब्लम इसमें आता है। जो इसका वूफर बजता है तो चालू में वूफर उसका बंद हो जाता है, तो खाली उसके जो सराउंड है वही बजते हैं और वूफर उसका बंद हो जाता है। अभी इसका वूफर क्यों बंद हो जाता है, तो ये देखने के लिए हम इसको खोलेंगे। अभी देखा, मैं अभी इसको पीछे वाला साइड खोल दिया हूँ और ये किट देख सकते हैं इसकी। ये जो देखिए यहाँ पर दो आईसी जो है इसके लिए लगा है, सराउंड के लिए, और दो आईसी वूफर के लिए लगा हुआ है। यहाँ पर देखिए डिजिटल किट है उसके, यहाँ पर देखिए दोनों साइड से। और ये देखिए ये जो काली और लाल वायर है, देख सकते हैं यहाँ पर। ये वूफर की वायर है आउटपुट। और ये बंद क्यों हो जाता है, क्योंकि इसमें होम थिएटर अच्छा है, इसके लिए वाइब्रेशन बहुत उसका ज़्यादा है इसका। यहाँ पर देखिए ये जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है 12 वोल्ट का, 1.8 एम्पेयर और 20 वोल्ट 2 एम्पेयर का। और देख सकते हैं यहाँ पर ये जो वायर है लगा हुआ, ये ऊपर को जाता है, लेकिन ये वायर कोई लूज कॉन्टैक्ट है नहीं। और ऊपर भी अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं ऊपर में। लेकिन ये जब चालू हो जाता है तो बाद बीच में ही उसका वूफर बंद हो जाता है इनडायरेक्टली। तो ये प्रॉब्लम ऐसे क्यों आता है, तो देखिए ये जो किट मैंने खोला हुआ है इसमें बहुत सारे बारीक बारीक पॉइंट्स है और ये वाइब्रेशन की वजह से ये पॉइंट निकल जाते हैं। यहाँ पर देखिए ये जो वूफर के आईसी सीरीज़ में लगे हुए हैं, यहाँ पर देखिए। और ये जो है ये सराउंड के आईसी है यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पर। और ये जो ट्रैक है दिख रहा है, यहाँ पे कैमरे पे थोड़ा अच्छा नहीं आ रहा है। यहाँ पे जो ट्रैक हुआ है यहाँ पे वोल्टेज तो आता है, लेकिन जो बीयू पे या मॉसफेट पे वोल्टेज आना चाहिए नहीं आ रहा है। तो मैं आपको कंटिन्यूटी पे चेक करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने कंटिन्यूटी पे मीटर ले लिया है। और यहाँ पे देखिए ये ट्रैक एक ही ट्रैक है, यहाँ पे कंटिन्यूटी हमें मिलनी चाहिए, लेकिन वो कंटिन्यूटी नहीं आ रही है। तो जब तक इसका कंटिन्यूटी नहीं मिलती यहाँ पर उसका जो करंट है वो नहीं आता, तो हमें ये प्रॉब्लम नहीं मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर हम उसका जो पॉइंट जो निकला हुआ है या ड्राई हुआ है उसको थोड़ा सा सोल्डरिंग करेंगे और देखते हैं कंटिन्यूटी आती कि नहीं। यहाँ पर क्योंकि इसमें ज़्यादातर चांसेस पार्ट ख़राब होने के नहीं रहते, लेकिन ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आते हैं। और ये प्रॉब्लम होते क्यों है कि ये जो वूफर है ये बहुत वाइब्रेट करता है, और वाइब्रेट की वजह से ये जो सोल्डरिंग है वो निकल जाती है या लूज हो जाती है। यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर वहाँ भी लूज़ है, तो ये प्रॉब्लम आता है उसमें। तो ये भी खोजना कैसा है, तो पहले हमारे पास कोई मैग्नेटिंग कांच होगी, तो उसके ज़रिए हम देख सकते हैं, या कंटिन्यूटी पे हम जो जहाँ पे प्रॉब्लम आता है वहाँ पे हम चेक करेंगे। देखिए यहाँ पर कंटिन्यूटी जब मैंने सोल्डरिंग किया तो वो देखिए कंटिन्यूटी में लगा के दिखाता हूँ। ये देखिए कंटिन्यूटी आ रही है, देखिए ओके। यहाँ पे देखिए कंटिन्यूटी आ रही है, ओके।
तो यहाँ पर देख सकते हैं, अभी हमने जो सोल्डरिंग किया है, अभी हम उसको ऊपर को चला के दिखाते हैं, क्योंकि वही समझ में हमें आ जाएगा कि अपना जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं। क्योंकि जो ड्राई था सोल्डरिंग वो हमने ओके कर दिया है। अभी दिखाते हैं आपको, मैं होम थिएटर चालू किया हूँ, लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं, मैं यहाँ पर आपको वाइब्रेटिंग दिखाता हूँ उसकी, जहाँ से हवा निकलती है होम थिएटर की, जो ऊपर बजता है। देखिए यहाँ पर मैंने एक कागज़ लगाया, यहाँ पर देखिए कैसे अंदर खींचता है, ये अपना ऊपर चालू हो चुका है। ओके, तो इस तरीके से हमें प्रॉब्लम खोजना है और सॉल्व भी करना है। हर बार ऐसा नहीं होता कि कोई चीज़ बंद गिर गई और चालू करने के लिए उसको कोई पार्ट लगाना ही पड़ेगा, ऐसा कुछ होता नहीं। कभी कभी ड्राई शोल्डर से भी हो जाता है। चलिए, तो दोस्तों, ये अभी तक आपने वीडियो देखा, इसके लिए बहुत सारा शुक्रिया। और वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा आपने तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू।